हेलो एवरीवन, वेलकम टू सीआर क्लासेस। और हम लोग सीबीएसई बोर्ड का क्लास 10 का हिस्ट्री का एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर नेशनलिज्म इन इंडिया का यूनिट 1 हम लोग पढ़ रहे हैं। सो यूनिट 1 वाज अ लार्ज यूनिट। आई हैव डिसाइडेड टू डिवाइड दिस यूनिट इनटू टू लेक्चर्स। सो पार्ट 1 ऑफ द लेक्चर हैज़ ऑलरेडी बीन कवर्ड इन आर अर्लियर लेक्चर, एंड टुडे वी विल कवर पार्ट 2, एंड आफ्टर टुडेज लेक्चर यूनिट 1 विल बी ओवर। सो इफ यू हैव नॉट वॉच्ड पार्ट 1, आई वुड हाईली रिकमेंड यू टू प्लीज़ गो एंड वॉच दैट लेक्चर, बिकॉज देन ओनली यू विल बी एबल टू फॉलो टूडेज लेक्चर। यू विल गेट दी लिंक ऑफ पार्ट 1 अबव। एंड बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो, आई वुड लाइक यू टू प्लीज़ सब्सक्राइब टू आर चैनल, एंड इफ यू लाइक आर वीडियोज यू कैन शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स। सो लेट अस स्टार्ट विद द टॉपिक्स ऑफ टूडे। So these are the topics which we are covering in this lecture. Unit 1, Introduction, the First World War and India, the idea of Satyagraha, the Rowlatt Act, the Jallianwala Bagh Massacre, the Khilafat Movement and why non-cooperation. Okay? And in our first part, we have already discussed Introduction, the First World War and India and the idea of Satyagraha. In our part 2, that is today's lecture, we will cover the Rowlatt Act, the Jallianwala Bagh Massacre, the Khilafat Movement and why non-cooperation movement. Okay? So let us start with the first topic of today's lecture, the Rowlatt Act. So what was Rowlatt Act and what was its significance? This act gave the government enormous powers to repress political activities and allowed detention of political prisoners without trial for 2 years. So this act was passed by the British government and it gave enormous power. So kafi zyada power jo hai wo British government ko mil gaya is act ko pass karne ke baad, to repress political activities. Kisi bhi tarike ka political activity ko repress karne ka enormous power British government ke paas aa gaya after this act. And it also allowed detention of political prisoners without trial for 2 years. तो इस एक्ट के साथ ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास ये भी पावर आ गया कि दे कैन बेसिकली दे कैन कैप्चर एनी पॉलिटिकल प्रिजनर फॉर 2 years विदाउट एनी ट्रायल. तो बिना किसी ट्रायल के किसी भी पॉलिटिकल प्रिजनर को डिटेंशन में रखा जा सकता है, उसको जेल में रखा जा सकता है. सो दिस वॉज दी बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑफ रोलत एक्ट, दैट इज़ टू सप्रेस और रिप्रेस पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ इन इंडिया. सो महात्मा गांधी वॉन्टेड नॉन वायलेंट सिविल डिसोबीडियंस अगेंस्ट सच अनजस्ट लॉस. तो दिस वॉज एन अनजस्ट लॉ और महात्मा गांधी जो है इस लॉ के अगेंस्ट में एक नॉन वायलेंट सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च करना चाहते थे, बिकॉज उनका हमेशा से ही मानना था कि वी के नॉट फाइट अगेंस्ट इनजस्टिस थ्रू वायलेंट मेथड्स. ठीक है, सो वी विल हैव टू मूव थ्रू नॉन वायलेंट अप्रोच. So rallies were organized in various cities. Workers went on strike in railway workshops and shops closed down. So different cities mein rallies organized hone laga, logo ko bataya jane laga about this act. What was the purpose? What was the objective of this act? And how it was unjust? Workers went on strike in railway workshops. To jitne bhi railway workshops the, wahan ke jo workers the, they went on strike. They stopped working and shops closed down. An alarm by the popular upsurge and scared that lines of communication such as the railways and telegraph would be disrupted, the British administration decided to clamp on nationalists. So British government ko aisa laga ke jitne bhi lines of communication hai jaise railways, telegraph, it would be disrupted by the people, by the common people. जो भी protesters हैं वो लोग lines of communication को disrupt कर देंगे. railway lines को वो लोग disrupt कर सकते हैं, telegraph का जो wires होता था उसको वो लोग break कर सकते हैं. so alarmed by this popular upsurge, the British administration decided to clamp down on nationalists. तो British government ने, British administration ने ये decide किया कि they will clamp down on nationalists. वो लोग nationalists को जो है detention में करना शुरू करेंगे. Local leaders were picked up from Amritsar and Mahatma Gandhi was barred from entering Delhi. तो जितने भी local leaders थे who were leading the upsurge or who were leading the movement, उन लोगों को अमृतसर से पिकअप किया गया और महात्मा गांधी को दिल्ली में आने से रोक दिया गया, बिकॉज दिल्ली वॉज द सेंटर ऑफ द मूवमेंट. सो महात्मा गांधी वॉज बार्ड फ्रॉम एंटरिंग
Delhi, and local leaders were picked up from Amritsar. On 10 April, the police in Amritsar fired upon a peaceful procession. So 10 April को एक अमृतसर में एक बहुत पीसफुल प्रोसेशन चल रहा था, ठीक है, लोग पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे थे, बट दिस प्रोसेशन वॉज फायर्ड अपॉन एंड प्रोवोकिंग वाइड स्प्रेड अटैक्स ऑन बैंक्स, पोस्ट ऑफिसेज एंड रेलवे स्टेशंस, जिसकी वजह से जो कॉमन पीपल थे, जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, दे वर प्रोवोक्ड एंड वाइड स्प्रेड अटैक्स उन लोगों ने बैंक्स, पोस्ट ऑफिसेज और रेलवे स्टेशंस पे करना शुरू कर दिया. जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसेज, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स थे, दे स्टार्टेड अटैकिंग ऑन दोज ऑफिसेज एंड बिल्डिंग्स. आफ्टर दैट मार्शल लॉ वॉज इम्पोज एंड जनरल डायर टुक कमांड. और जिसके बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अमृतसर में मार्शल लॉ इम्पोज कर दिया. मार्शल लॉ का मतलब होता है मिलिट्री लॉ, ठीक है. सब सारा एडमिनिस्ट्रेशन मिलिट्री के कंट्रोल में चला गया अमृतसर का, और जनरल डायर को कमांड दे दिया गया, ठीक है. ही बिकेम दी इंचार्ज ऑफ अमृतसर. सो दैट वॉज रोलत एक्ट. नाउ वी विल स्टडी अनदर इम्पॉर्टेंट इवेंट, द जलियांवाला बाग मैसेकर, ठीक है. अगर हम लोग इंडियन हिस्ट्री में देखें, दिस वॉज वन ऑफ द मोस्ट ब्रूटल इवेंट इन इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल. सो वॉट हैपेंड इन दिस इवेंट. On 13 April, the infamous Jallianwala Bagh massacre took place. So this is important. ये जो Jallianwala Bagh massacre है, it took place on 13 April. Then, on that day, a crowd of villagers who had come to Amritsar to attend a fair gathered in the enclosed ground of Jallianwala Bagh. So Jallianwala Bagh, it is basically a ground and it is enclosed on all sides. सिर्फ एक ही वे था इस ग्राउंड में अंदर जाने का, और उस ग्राउंड से वापस आने का भी एक ही रास्ता था. So basically it was enclosed on all sides. And 13 April को क्या हुआ कि कुछ villagers जो हैं वो अमृतसर में gather हुए थे because of fair. एक मेला लगा हुआ था, आई थिंक बैसाखी का वो मेला था शायद. सो उस मेले में लोग घूमने के लिए आए थे, काफ़ी विलेजर्स जो हैं. बीइंग फ्रॉम आउटसाइड द सिटी, दे वर अनअवेयर ऑफ द मार्शल लॉ दैट हैड बीन इम्पोज्ड. और जो लोग विलेजेस से आए थे अमृतसर में, उनको जो है वो लोग सिटी से बाहर थे, अमृतसर के बाहर थे, तो उन लोगों को पता नहीं था कि अमृतसर में मार्शल लॉ लगाया गया है, ठीक है. अभी हम लोगों ने पढ़ा कि 10 अप्रैल को मार्शल लॉ इम्पोज कर दिया गया था अमृतसर में, और जनरल डायर को कमांड दे दिया गया था अमृतसर का. सो पीपल हु केम फ्रॉम आउटसाइड द सिटी, दे वर अनअवेयर ऑफ द मार्शल लॉ दैट हैड बीन इम्पोज इन अमृतसर. सो डायर, जनरल डायर को जब ये पता चलता है, ही एंटर द एरिया, ही ब्लॉक द एग्जिट पॉइंट, ठीक है, जो जलियांवाला बाग का जो एग्जिट पॉइंट था उसको ब्लॉक कर लिया उसने, एंड ओपन फायर ऑन दी क्राउड, किलिंग हंड्रेड्स. और उसने जो है वो अपने जितने भी ऑफिसर्स थे सबको फायर करने का ऑर्डर दे दिया, एंड इन दिस फायरिंग थाउजेंड्स ऑफ पीपल वर किल्ड, थाउजेंड्स ऑफ पीपल वर किल्ड. His object, as he declared later, was to produce a moral effect, to create in the minds of satyagrahis a feeling of terror and awe. और इस इवेंट के बाद उसने ये फिर अपना ऑब्जेक्ट जो है वो डिक्लेयर किया बाद में, कि उसका ऑब्जेक्ट क्या था इस तरीके का फायर करने के पीछे. सो ही सेड दैट इट वॉज टू प्रोड्यूस अ मोरल इफेक्ट, ठीक है, एक तरीके का वो मोरल इफेक्ट प्रोड्यूस करना चाहता था, टू क्रिएट इन द माइंड्स ऑफ सत्याग्रहीज अ फीलिंग ऑफ टेरर एंड ऑ, ठीक है, कि जितने भी सत्याग्रहीज हैं उनके दिमाग में ये फीलिंग ऑफ टेरर क्रिएट करना चाहता था बेसिकली, ताकि दोबारा से वो लोग जो हैं सत्याग्रहीज इस तरीके का प्रोटेस्ट ना करें. सो दिस वॉज द ऑब्जेक्ट ऑफ ओपनिंग फायर ऑन द क्राउड. इट वॉज अ पीसफुल क्राउड. एंड एज द न्यूज़ ऑफ जलियांवाला बाग स्प्रेड, क्राउड्स टू द स्ट्रीट्स इन मेनी नॉर्थ इंडियन टाउन्स. और जैसे जलियांवाला बाग मैसेकर का न्यूज़ जो है वो स्प्रेड होना शुरू हुआ इन नॉर्थ इंडिया के डिफरेंट टाउन्स में, क्राउड्स टुक टू द स्ट्रीट्स. सो लोग जो है वो स्ट्रीट्स पे आने लगे थे, स्टार्टेड प्रोटेस्टिंग अगेंस्ट द गवर्नमेंट, एंड दे स्टार्टेड होल्डिंग रैलीज अगेंस्ट द गवर्नमेंट. और इसी इंसिडेंट के बाद रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपना नाइटहुड का जो उनको उपाधि मिला था बाय द ब्रिटिश, उन्होंने वो अपना उपाधि जो है वो वापस कर दिया ब्रिटिश गवर्नमेंट को.
देयर वर स्ट्राइक्स क्लैशेस विद द पुलिस एंड अटैक्स ऑन गवर्नमेंट बिल्डिंग्स. ठीक है, स्ट्राइक्स होने लगे और पुलिस के साथ काफ़ी ज़्यादा लोगों का क्लैश हुआ और लोगों ने गवर्नमेंट बिल्डिंग्स के ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया. द गवर्नमेंट रिस्पॉन्डेड विद ब्रूटल रिप्रेशन. गवर्नमेंट ने भी रिस्पॉन्ड किया, काफ़ी ब्रूटली रिस्पॉन्ड किया और सीकिंग टू ह्यूमिलेट एंड टेररइज पीपल. ठीक है, तो वो लोग ब्रूटली रिस्पॉन्ड कर रहे थे ताकि लोगों को ह्यूमिलिएट किया जा सके, जो कि पीसफुल प्रोटेस्टर्स हैं उन लोगों को ह्यूमिलिएट किया जा सके, उनको उनके दिमाग में एक टेरर क्रिएट किया जा सके. ठीक है, उनको डराया जा सके, उनके दिमाग में एक डर का फीलिंग बैठाना चाहते थे ताकि इस तरीके का जो स्ट्राइक और प्रोटेस्ट चल रहा था वो दोबारा लोग ना करें. सो दिस वॉज द जलियांवाला बाग मैसेकर. Now we will come to our next topic, which is Khilafat movement. But before that, we need to understand something. Now, what is that? So while the Rohilat Satyagraha had been a widespread movement, it was still limited mostly to the cities and towns. The Rohilat Satyagraha jo tha, it had been a widespread movement. Kafi had tak ye movement jo hai wo kafi widespread tha. इट वॉज़ स्टिल लिमिटेड मोस्टली टू सिटीज़ एंड टाउन्स. ठीक है, लेकिन फिर भी ये ज़्यादातर मूवमेंट जो है वो सिटीज़ और टाउन्स में ही लिमिटेड था. महात्मा गांधी नाउ फेल्ट द नीड टू लॉन्च अ मोर ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट इन इंडिया. बट महात्मा गांधी को ऐसा लगा कि ये सिर्फ जो मूवमेंट है सिटीज़ और टाउन्स तक ही लिमिटेड है. वी नीड टू लॉन्च अ मोर ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट. ठीक है, जिसमें इंडिया के लगभग सारे लोग पार्टिसिपेट कर सके, सिर्फ सिटीज़ और टाउन्स में रहने वाले लोग ही नहीं, विलेजेस में रहने वाले लोग भी और दूर दराज के में रहने वाले लोग भी मूवमेंट में पार्टिसिपेट कर सकें, तभी वो मूवमेंट जो है वो ज़्यादा सक्सेसफुल होगा. बट ही वॉज सर्टेन दैट नो सच मूवमेंट कुड बी ऑर्गेनाइज विदाउट ब्रिंगिंग द हिंदूज एंड मुस्लिम्स क्लोजर टुगेदर. और वो बिल्कुल एकदम सर्टेन थे, उनको पता था कि इस तरीके का मूवमेंट, वाइड और ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट तब तक लॉन्च नहीं किया जा सकता जब तक हिंदूज़ और मुस्लिम्स के बीच में यूनिटी इस्टेब्लिश नहीं होगा. सो ही वांटेड टू इस्टेब्लिश हिंदू मुस्लिम यूनिटी, ही वांटेड टू ब्रिंग हिंदूज एंड मुस्लिम क्लोजर. एंड वन वे ऑफ डूइंग दिस ही फेल्ट वॉज टू टेक अप द खिलाफत इशू. और हिंदूज़ और मुस्लिम्स को यूनाइट करने का एक तरीका उनको ये नज़र आया कि वो अगर मुस्लिम्स का जो खिलाफत मूवमेंट है अगर उसमें सपोर्ट करें, अगर जो हिंदूज़ हैं वो मुस्लिम्स को सपोर्ट करें उनके खिलाफत इशू में, खिलाफत मूवमेंट में, तो हो सकता है हिंदूज़ और मुस्लिम्स के बीच में ये यूनिटी क्रिएट किया जा सकता है. ठीक है, सो दिस वॉज द ऑब्जेक्टिव ऑफ महात्मा गांधी बिहाइंड सपोर्टिंग खिलाफत मूवमेंट ऑफ द मुस्लिम्स. नाउ वी विल कम टू खिलाफत मूवमेंट. व्हाट वॉज खिलाफत मूवमेंट? सो आफ्टर द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ऑटोमन टर्की, ठीक है, इट वॉज डिफीटेड. फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ऑटोमन एम्पायर था टर्की का, इट वॉज डिफीटेड इन द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर बाई द ब्रिटिश. एंड देर वर रूमर्स दैट हार्श पीस ट्रीटी वॉज गोइंग टू बी इम्पोज ऑन द ऑटोमन एम्परर, द स्पिरिचुअल हेड ऑफ द इस्लामिक वर्ल्ड, द खलीफा. और ये एक र्यूमर फैला हुआ था, या फिर हो सकता है कि ये ट्रू भी हो, कि एक काफ़ी हार्श पीस ट्रीटी जो है वो ऑटोमन एम्पायर के रूलर के साथ और एम्परर के साथ साइन किया गया था. और उस ट्रीटी के अकॉर्डिंगली जो ऑटोमन एम्परर है, ठीक है, ही वॉज दी खलीफा ऑफ द मुस्लिम्स. खलीफा का मतलब होता है द स्पिरिचुअल हेड ऑफ द इस्लामिक वर्ल्ड. तो उसको अपने पोस्ट से हटा दिया जाएगा, ही विल नो लॉन्गर रिमेन द एम्परर ऑफ ऑटोमन टर्की. ठीक है, इस तरीके का पीस ट्रीटी साइन किया गया था विद द ऑटोमन एम्परर. एंड टू डिफेंड द खलीफाज टेम्पोरल पावर्स, अ खिलाफत कमेटी वॉज फॉर्म्ड इन बॉम्बे इन मार्च 1919. सो जब इंडियन मुस्लिम्स को ये पता चला कि इस तरीके का पीस ट्रीटी साइन किया गया है जिसके थ्रू जो ऑटोमन एम्परर है, जो खलीफा है, जो पूरे मुस्लिम वर्ल्ड का स्पिरिचुअल हेड है, उसको अपने पोजीशन से हटा दिया जाएगा, ही विल नो लॉन्गर रिमेन दी ऑटोमन एम्परर, तो इंडियन मुस्लिम्स ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया. सो दे वॉन्टेड टू डिफेंड खलीफाज टेम्पोरल पावर्स एंड फॉर दैट अ खिलाफत कमेटी वॉज फॉर्म्ड इन बॉम्बे इन मार्च 1919, जिसके लिए उन लोगों ने बॉम्बे में एक खिलाफत कमेटी फॉर्म किया मार्च 1919 को. एंड सम मुस्लिम लीडर्स लाइक ब्रदर्स मोहम्मद अली एंड शौकत अली
began discussing with Mahatma Gandhi about the possibility of a united mass action on the issue. और मुस्लिम लीडर्स को भी पता था कि अगर सिर्फ वो लोग इस इशू को लेकर अगर प्रोटेस्ट करेंगे तो हो सकता है ब्रिटिश उनके बातों को नहीं मानेगा. सो दे वॉन्टेड लीडर जो उनके मूवमेंट को लीड कर सके और जिनका बात जो है वो ब्रिटिश सुनेगा. सो दे सम मुस्लिम लीडर्स लाइक मोहम्मद अली एंड शौकत अली दे स्टार्टेड डिस्कसिंग विद महात्मा गांधी बिकॉज एट दैट पीरियड ऑफ टाइम महात्मा गांधी जो है वो ऑलरेडी एक बहुत फेमस लीडर मास लीडर बन चुके थे. सो दे स्टार्टेड डिस्कसिंग विद महात्मा गांधी अबाउट द पॉसिबिलिटी ऑफ यूनाइटेड मास एक्शन ऑन द इशू. तो उन लोगों ने महात्मा गांधी से डिस्कस करना शुरू किया कि वो लोग एक यूनाइटेड मास एक्शन और मूवमेंट जो है वो लॉन्च करना चाहते हैं ताकि उनका जो इशू है खिलाफत इशू उसको रिजॉल्व किया जा सके. एंड दे ऑल्सो न्यू कि विदाउट द सपोर्ट ऑफ द मेजॉरिटी पॉपुलेशन दैट इज़ द हिंदू पॉपुलेशन दे विल नॉट बी एबल टू अचीव दैट ऑब्जेक्टिव. सो गांधी जी सॉ दिस एन अपॉर्चुनिटी टू ब्रिंग मुस्लिम्स अंडर द अम्ब्रेला ऑफ अ यूनिफाइड नेशनल मूवमेंट. और गांधी जी को भी एक अपॉर्चुनिटी नज़र आया कि अगर वो मुस्लिम्स का सपोर्ट करते हैं इस इशू को लेकर तो हिंदूज़ और मुस्लिम्स के बीच में यूनिटी क्रिएट किया जा सकता है. And at the Calcutta session of the Congress in September 1920, he convinced other leaders of the need to start a non-cooperation movement in support of Khilafat as well as for Swaraj. So, Calcutta session Congress ka jab shuru hua September 1920 ko, to usme Mahatma Gandhi ne apne jitne bhi Congress ke leaders the, unko ye convince kar liya ki they need to start a non-cooperation movement. Ek tarike ka non-cooperation movement unko shuru karne ka zarurat hai in support of Khilafat as well as फॉर स्वराज. तो जो स्वराज ऑब्जेक्टिव है इंडियन नेशनल कांग्रेस का उसको अचीव करने के लिए और खिलाफत मूवमेंट को भी सपोर्ट करने के लिए एक नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को लॉन्च करने का ज़रूरत है. एंड महात्मा गांधी कन्विंस्ड अदर लीडर्स फॉर दिस काइंड ऑफ मूवमेंट. सो दैट वॉज खिलाफत मूवमेंट एंड हाउ इट स्टार्टेड. नाउ अब जो महात्मा गांधी ने ये कांग्रेस लीडर्स को कन्विंस किया कि वी नीड टू लॉन्च अ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट अ वाइड स्प्रेड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, तो ये किस लिए था? वाई नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट? व्हाट वाज द इम्पॉर्टेंस ऑफ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट? वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट. सो इन हिज फेमस बुक हिंद स्वराज 1909 में ये बुक जो है वो पब्लिश हुआ था. महात्मा गांधी डिक्लेयर दैट ब्रिटिश रूल वॉज एस्टैब्लिश्ड इन इंडिया विद द कोऑपरेशन ऑफ इंडियंस. ठीक है, तो अपने बुक में उन्होंने ये मैंशन किया था कि ब्रिटिश रूल इंडिया में इस्टेब्लिश तभी हो पाया है जब उनको इंडियंस का कोऑपरेशन इंडियंस का सपोर्ट मिला है. ठीक है, जब इंडियंस ने कोऑपरेट किया ब्रिटिशर्स के साथ तभी जाकर ब्रिटिश रूल जो है इंडिया में इस्टेब्लिश हो पाया. ठीक है, और वो इंडिया में इसीलिए सर्वाइव कर पा रहा है बिकॉज इट हैज़ द कोऑपरेशन ऑफ सम इंडियंस. ठीक है, तो अगर हम लोग कोऑपरेट करते रहेंगे ब्रिटिश रूल को तब तक ब्रिटिश रूल जो है वो इंडिया में इंडिया से फिनिश नहीं हो सकता, इंडिया से ख़त्म नहीं हो सकता. इफ़ इंडियंस रिफ्यूज टू कोऑपरेट ब्रिटिश रूल इन इंडिया वुड कोलैप्स विद इन अ ईयर एंड स्वराज वुड कम. और उनका ये भी बिलीव था कि अगर इंडियंस कोऑपरेट करने से रिफ्यूज़ कर दें, ठीक है, दे स्टॉप कोऑपरेटिंग विद द ब्रिटिश रूल, तो ब्रिटिश रूल जो है इंडिया में विद इन वन ईयर के में वो कोलैप्स हो जाएगा, एंड हो जाएगा और इंडिया में फिर स्वराज आएगा. स्वराज का मतलब होता है सेल्फ रूल बाय द इंडियंस. ठीक है, सो स्वराज का कॉन्सेप्ट बेसिकली ये है कि इंडियंस शुड रूल बाय देमसेल्व्स, शुड बी रूल बाय देमसेल्व्स. सो एक इंडियन के ऊपर सिर्फ इंडियंस ही रूल कर सकते, कोई फॉरेन पावर या फिर फॉरेन रूलर जो है वो इंडियंस के ऊपर रूल नहीं करेगा. दिस वॉज द कॉन्सेप्ट ऑफ स्वराज, सेल्फ रूल. सो इफ वी स्टॉप कोऑपरेटिंग विद द ब्रिटिश रूल इन इंडिया, ब्रिटिश रूल वुड कोलैप्स विद इन अ ईयर. दिस वॉज द बिलीव ऑफ महात्मा गांधी. सो गांधी जी प्रपोज दैट द मूवमेंट शुड अनफोल्ड इन स्टेजेस. और ये जो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को एक नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट लॉन्च करना पड़ेगा. ठीक है, नॉन कोऑपरेशन यानी वी विल नॉट कोऑपरेट विद द ब्रिटिश. और ये जो मूवमेंट है इट शुड अनफोल्ड इन स्टेजेस. ठीक है, एक ही बार में फुल स्केल मूवमेंट नहीं शुरू होगा, इट शुड अनफोल्ड इन स्टेजेस. डिफरेंट स्टेजेस होंगे मूवमेंट के. इट शुड बिगिन विद द सरेंडर ऑफ टाइटल्स दैट द गवर्नमेंट अवॉर्डेड. और ये जो मूवमेंट है ये शुरू होगा बाय द सरेंडरिंग ऑफ टाइटल्स दैट द गवर्नमेंट अवॉर्डेड. तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने
किसी भी इंडियंस को कोई भी टाइटल अवार्ड किया, जैसे नाइटहुड का टाइटल जो है वो लोग इंडियंस को देते थे, ठीक है। जैसे कि अभी हम शुरुआत में ही मैंने कहा जलियांवाला बाग मैसेकर के बाद रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपना नाइटहुड का जो उनको अवार्ड दिया गया था या फिर उनको जो उपाधि दिया गया था उन्होंने वापस कर दिया। सो गांधी जी ऑल्सो वॉन्टेड दिस काइंड ऑफ थिंग कि जितने भी इंडियंस को ये टाइटल दिया गया है बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट दे शुड रिटर्न दोज और सरेंडर दोज टाइटल्स टू द गवर्नमेंट, ठीक है। सो द मूवमेंट शुड स्टार्ट लाइक दिस एंड अ बॉयकॉट ऑफ सिविल सर्विसेज आर्मी पुलिस कोर्ट्स एंड लेजिस्लेटिव काउंसिल्स स्कूल्स एंड फॉरेन गुड्स। और लोगों को सिविल सर्विसेज आर्मी पुलिस कोर्ट्स और लेजिस्लेटिव काउंसिल्स को बॉयकॉट करना पड़ेगा, ठीक है। बॉयकॉट का मतलब होता है दे विल नॉट कोऑपरेट विथ और दे विल, अगर कोई भी पर्सन सिविल सर्विसेज में आर्मी में पुलिस में या फिर कोर्ट से अगर कोई रिलेटेड जॉब है या फिर लेजिस्लेटिव काउंसिल में है तो उनको ये सारा पोजीशंस जो है अपना छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। सिविल सर्विसेज का जॉब छोड़ देना चाहिए, आर्मी का जॉब छोड़ देना चाहिए, पुलिस का जॉब छोड़ देना चाहिए, जितने भी इंडियंस हैं। स्कूल्स को भी, स्कूल्स और फॉरेन गुड्स को भी बॉयकॉट करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो जितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट के थ्रू ऑपरेट हो रहे हैं स्कूल्स हैं उनको बॉयकॉट करना पड़ेगा। और जितने भी फॉरेन गुड्स हैं ब्रिटेन गुड्स हैं और तो उनको भी हम लोगों को बॉयकॉट करना पड़ेगा। तो जब तक हम लोग इन सभी चीज़ों को बॉयकॉट नहीं करेंगे तब तक ये मूवमेंट जो है वो आगे नहीं बढ़ सकता। सो द फर्स्ट स्टेज वॉज टू बॉयकॉट दीज थिंग्स। Then, in the case of government used repression, a full civil disobedience campaign would be launched. तो अगर boycott करने के बाद government बहुत repressive action अगर लेती है, ठीक है, तो एक full civil disobedience campaign launch किया जाएगा। But it will happen after boycotting all these things. So many within the Congress were, however, concerned about the proposals. तो इस proposal से बहुत सारे Congress के leaders जो हैं वो concerned थे, ठीक है, इस गांधी जी के proposal से। They were reluctant to boycott the council elections scheduled for November 1920. तो काफ़ी सारे ऐसे Congress leaders थे जो कि November 1920 में council का election होने वाला था, provincial council का election शुरू होने वाला था, वो कांग्रेस लीडर्स जो हैं उस काउंसिल इलेक्शन को बॉयकॉट नहीं करना चाहते थे एंड दे फियर दैट द मूवमेंट माइट लीड टू पॉपुलर वायलेंस। उनको ऐसा लग रहा था कि ये जो मूवमेंट है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट गांधी जी द्वारा जो लॉन्च किया जा रहा है ये हो सकता है आगे चल के एक वायलेंट मूवमेंट में कन्वर्ट हो जाए एंड दे बिलीव्ड के अगर हम लोग काउंसिल्स को या फिर इलेक्शंस को अगर हम लोग बॉयकॉट करते हैं तो हमारा जो ऑब्जेक्टिव है स्वराज का वो शायद हम लोग फुलफ़िल ना कर पाएँ। सो दे बिलीव्ड के हम लोग काउंसिल्स में अगर इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करते हैं तो हम लोग अपना डिमांड्स ज़्यादा अच्छी तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने प्रेजेंट कर सकते हैं रादर देन सो दे बिलीव दैट रादर देन बॉयकॉटिंग इलेक्शंस वी शुड पार्टिसिपेट इन इलेक्शंस एंड मोर नंबर ऑफ इंडियन शुड गेट इलेक्टेड इन प्रोविंशियल काउंसिल्स दैट इज़ वाई दे वॉन्टेड टू पार्टिसिपेट इन इलेक्शंस सम कांग्रेस लीडर्स। सो फॉर अ वाइल देयर सीम टू बी नो मीटिंग पॉइंट बिटवीन द सपोर्टर्स एंड द ओपोनेंट्स ऑफ द मूवमेंट। तो कुछ समय तक तो ऐसा हुआ कि कुछ कांग्रेस लीडर्स इस मूवमेंट को सपोर्ट कर रहे थे और कुछ कांग्रेस लीडर्स जो है वो इस मूवमेंट के ऑपोजिशन में थे। फाइनली एट द कांग्रेस सेशन एट नागपुर इन डिसम्बर 1920 अ कॉम्प्रोमाइज वॉज वर्कड आउट एंड द नॉन कोऑपरेशन प्रोग्राम वॉज अडॉप्टेड। लेकिन 1920 में दिसंबर में जब कांग्रेस का सेशन हुआ नागपुर सेशन ऑफ कांग्रेस दिसंबर 1920 में तो वहाँ पे एक जो ऑपोजिशन में थे इस मूवमेंट के और जो सपोर्ट में थे इस मूवमेंट के दोनों के बीच में एक कॉम्प्रोमाइज़ वर्कआउट किया गया और इसके बाद नॉन कोऑपरेशन प्रोग्राम को अडॉप्ट कर लिया गया एंड इट वॉज लॉन्च्ड फाइनली इन 1920। सो दिस वॉज द रीज़न ऑफ लॉन्चिंग नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट एंड दिस वॉज अ सिग्निफिकेंस ऑफ द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट एंड हियर आर यूनिट वन एंड्स, ठीक है। और अब हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में यूनिट टू शुरू करने वाले हैं। So thank you for watching and for more courses visit our website crdeskclasses.com. Thank you.